थोड़ा सा राइट साइड, या फिर ऐसे करते हैं, बाइक की उस तरफ ज़्यादा अच्छी आनी है। ये कैसे ले लो फिर, एक उस तरफ से पड़े साड़ा है बंदा। ठीक है, अब दूसरी तरफ ले लेते हैं। लेना भी बात वैसा ना अभी यार, हो ठीक है, अब ऊपर बाइक के ऊपर चढ़ के लेंगे। बोल यार अमेरिका चलो बैठने, मजाक करते हैं भाई यार। ठीक है, और कोई पोज? बाइक के सामने बैठ के, नीचे बैठ जाओ बाइक के। हाँ वो भी नहीं आता, कपड़े खराब हो जाएंगे। पत्थर नहीं है तो नहीं, ये वाला पोज तो बनता है, पत्थर है। अब खींचो, एंगल थोड़ा नीचे करना पड़ेगा। बैठो भाई। क्या क्या पूरी वीडियो चलो बना ही दिया तो फोटो भी खींच दो। चलो भाई अब तेरा बातें सोच ज्यादा हंसने की जरूरत नहीं। अच्छा चलो यार, मजाक हो गया। एक तो बनता है भाई, इतना दूर से पत्थर उठा के लाया।